हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, मैंने फ़्लिपकार्ट से कुछ सामान परचेज़ किया था। तो ये सामान जो है आपका 438 रुपीज़ में मुझे मिला था। तो ये सामान जो है आपका बहुत ही मुझे रीज़नेबल प्राइस में पड़ा था। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या है। पहले बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं। ये सामान जो है एक अच्छे से बॉक्स में आ रखा है, जो सामान जो है आपका डैमेज ना हो। तो देखिए फ्रेंड, ये बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले ये है बिल, जिसमें लिखा है 3 आइटम 438 रुपीज़ के हैं। तो उसके बाद देखिए ये सारा सामान जो अच्छे से बबल रैप है। तो मेरा पहला जो सामान है वो है बायोटिक का नाइट क्रीम है। देखिए फ्रेंड्स, इसका भी बहुत अच्छे से पैक होके आ रखा है। ये इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी है। इसका जो प्राइस है वो है 230, बट मुझे ये 152 रुपीज़ में मिल गया था। मतलब 152 में मुझे ये मिल गया था। तो फ्रेंड्स देखिए, ये एक कंटेनर है। इसका कंटेनर की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है और इसका एक लिड है छोटा सा। तो देखिए, इस क्रीम को यूज करने के बाद मैं इसका रिव्यू दूंगी अलग से। तो फ्रेंड, मेरा जो नेक्स्ट आइटम है वो है लैक्मे का आईलाइनर। ये इसका प्राइस था 220 रुपीज़, बट मुझे ये 105 का पड़ा था। तो देखिए, ये बहुत ही अच्छा आईलाइनर है। बहुत अच्छा सा इसमें ब्लैक कलर आ रहा है और इसका जो ब्रश है वो भी बहुत सॉफ्ट है और ये अच्छे से अप्लाई हो जाएगा। मेरा जो नेक्स्ट आइटम है वो है बायोटिक का पर्ल फेशियल किट। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इसकी पैकेजिंग भी बहुत अच्छी है। इसका प्राइस था 250 रुपीज़, बट मुझे ये 184 का पड़ा था। तो देखिए फ्रेंड, इसको ओपन करके देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड, इसमें मिलेंगे आपको 5 छोटे छोटे से पाउच मिलते हैं और एक क्रीम का बॉक्स मिलता है। ये देखिए, इनको 1 बाय 1 स्टेप करके लगाना पड़ता है। तो इस क्रीम का भी मैं आपको एक अलग से फेशियल का इसका रिव्यू दूंगी। और लास्ट में एक छोटा सा कंटेनर है जिसमें क्रीम है। देखिए, तो फ्रेंड्स, मैंने फ़्लिपकार्ट से यही सामान मंगाया था। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच।